ये देख सकते हैं दीवार है दोस्तों। ये देखिए कितना मोटा है दोस्तों, आप इसका अनुमान लगा सकते हैं आखिर ये कैसे टूटा दोस्तों। बहुत सारा पत्थर दिखने को मिल रहा है दोस्तों, मोटा सा दीवार है दोस्तों। हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से एक और नए ब्लॉग वीडियो में दोस्तों। तो अभी सुबह के 8:30 बज रहे हैं और देखिए कितना कोहरा है दोस्तों। मैं आपको बैक कैमरा से दिखा देता हूँ। ये देखिए तो आप लोगों ने देख लिया दोस्तों कितना ज़्यादा कोहरा है। और हम गांव में रहते हैं दोस्तों। अभी सूरज निकला हुआ है लेकिन उतना ज़्यादा धूप किया नहीं है। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए वहाँ पर है, आप लोग देख लीजिए। तो आज एक खंडहर घूमने जाएंगे दोस्तों और वहाँ खंडहर घूम घूम के आप लोगों को दिखाएंगे कैसा है कैसा नहीं है। तो अभी खाना खाए नहीं है दोस्तों, फ्रेश हो गए हैं और खाना खा करके दोपहर में जाएंगे खंडहर घूमने के लिए। तो पूरा खंडहर आपको घुमा कर दिखाएंगे। तो चलिए, फाइनली दोस्तों हम खंडहर घूमने आ चुके हैं। इसका हम लोग आज देखिए पूरा भ्रमण करेंगे, पूरा घूम के दिखाएंगे क्या है कैसा है क्या नहीं है, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो अब चलिए यहाँ से ब्लॉग को हम करते हैं स्टार्ट। तो हम बांध से नीचे आ चुके हैं। तो ये हमारा बांध है, देखिए दोस्तों। वहाँ पर से हम उतर करके नीचे आए इस रास्ते से होकर। और चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे कितना पत्थर सब यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। ये देखिए दोस्तों, ये है, ये दीवार है दोस्तों। ये देख सकते हैं, ये देखिए कितना मोटा सा दीवार है दोस्तों। ये देख सकते हैं बहुत सारा पत्थर दिखने को मिल रहा है दोस्तों। और इधर भी देखिए दोस्तों, ये है पत्थर का दीवार दोस्तों। और इधर भी देखिए जो कि दीवार पानी में टूटकर गिर गया है दोस्तों। और इधर भी देखिए दोस्तों, इधर ये है एक पत्थर का देख सकते हैं दीवार है। तो दीवार जो बनाया गया था दोस्तों यहाँ से वहाँ तक, तो पत्थर का दीवार जो बनाया गया था दोस्तों, तो वहाँ तक बनाया गया था। और चलिए अब यहाँ पर से आप लोग दिखाते हैं। देख सकते हैं कितना मोटा मोटा ये देख सकते हैं दीवार है दोस्तों। ये देखिए कितना मोटा है दोस्तों, आप इसका अनुमान लगा सकते हैं आखिर ये कैसे टूटा दोस्तों। और एक दीवार वहाँ पर भी है दोस्तों। और इधर देखिए दोस्तों, इधर से भी पूरा डेंजर जैसा हो गया है, पूरा खतरा जैसा। और ये इसको भी आप लोग देख सकते हैं, इसको थोड़ा सा। और इधर भी देखिए दोस्तों, इधर भी मोटा मोटा दीवार देखने को मिल जाता है दोस्तों। और इधर भी देखिए दोस्तों, मतलब पूरा टूट फूट करके नीचे गिर गया है दोस्तों। और ये देखिए ये है, इसको बोलते हैं दोस्तों फाटक बोलते हैं दोस्तों। एक फाटक यहाँ पे और वहाँ पे दूसरा मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा दोस्तों। यहाँ पर है, यहाँ पर एक फाटक है। ये देखिए एक फाटक यहाँ पे है। और ये देख सकते हैं कितना मोटा मोटा दीवार जो कि टूट फूट करके जो कि नीचे गिर चुका है। तो और भी मैं आपको कुछ दिखाना चाहूँगा दोस्तों। ये देख सकते हैं कितना मोटा मोटा दीवार है दोस्तों। और इधर भी देखिए पूरा टूट फूट गया है, इधर भी पूरा टूट फूट गया है। और इधर देखिए ये पानी है दोस्तों, इसमें कम से कम 12 फीट गड्ढा है दोस्तों जिसमें पानी है। और इधर देखिए दोस्तों कुछ इस प्रकार से लोकेशन है दोस्तों। यहाँ का भी थोड़ा सा लोकेशन आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। हम चढ़ चुके हैं एक दीवार पर, देख सकते हैं यहाँ पर हम बहुत ऊंचाई पर चढ़ चुके हैं। इधर से भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखिए पूरा ऊंचाई पर हम चढ़ चुके हैं। और चलिए मैं आपको बताता हूँ दोस्तों कि आखिर ये जो दीवार है, मोटा मोटा दीवार है, आखिर ये कैसे टूटा उसी के बारे में आपको बताऊँगा दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो था इस फाटक सब जो आप लोग देख रहे हैं, तो यहाँ पर जो है कि डैम्प बनाया गया था छोटा सा पानी रोकने के लिए। और उस पानी से जो है कि खेती बाड़ी होता था और इसलिए मोटा मोटा दीवार सब बनाया गया था। और ज़्यादा पानी आने की वजह से जो है कि दीवार सब टूट फूट गया। दीवार उस पानी को रोक नहीं पाया जिसकी वजह से पूरा टूट फूट गया। और वहाँ पे फाटक जो कि मैंने आप लोगों को दूगो दिखाया, तो उसी फाटक से जो था पानी को खोला जाता था। और इधर जो मैंने आप लोगों को दिखाया, इधर पूरा देख सकते हैं पुल के जैसा बना हुआ है।
तो इधर से जो पानी जाता था पूरा झरना टाइप से बहता था, इधर से पानी आता है और इधर पानी होकर जाती है। पूरा यहाँ का पूरा डिटेल में बता दिया। आज के ब्लॉग में इतना ही, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें दोस्तों। बाय दोस्तों।